आज मैं आपको गार्लिक लहसुन का चोखा बनाना सिखाऊंगी, जो सर्दियों में बहुत ही बढ़िया लगता है और खांसी, जुकाम और जोड़ों के दर्द को भी दूर करता है। इसे आप ज़रूर बनाएं। हेलो गाइस, वेलकम टू नीतू रेसिपी चैनल। और भी रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये मैंने 100 ग्राम लहसुन ले लिया है। इसको अब मैं अपनी चूल्हे की आंच में भूनूंगी। आप चाहे तो सूखे तवे में भी इसे भून सकती बिना तेल डाले। जब हमारी चटकने की आवाज़ आने लगेगी तो समझे हमारा लहसुन भुंज गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे और हाथ में कस करके देखेंगे। अगर हमारे छिलके हट रहे हैं तो ये हमारा लहसुन भुन के तैयार हो गया है। अब इसी तरह से हम सारे लहसुन को छील लेंगे। अब मैं इसमें 4-5 लाल मिर्च डाल दूँगी सूखी। इसको मैं ऐसे भूंज लूँगी बिना तेल के। आप इसे तवे में भी ऐसे भून सकती हैं। अब इसको मैं स्वाद अनुसार नमक डालूंगी और इसे क्रश करूंगी मिर्च को, और इसी में मैं लहसुन को भी अच्छे से क्रश कर लूँगी भरते की तरह। अब इसमें कच्चा सरसों का तेल डालूंगी। सरसों का तेल कच्चा तेल डालने से बहुत ही बढ़िया लगता है ये। इसे आप चावल, परांठे, रोटी संग किसी में खा सकती हैं। जो खाने में बहुत ही बढ़िया है।